हाय फैमिली। हेलो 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 माइक टेस्टिंग। हेलो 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 हेलो। तो आज हम खेत पे जा रहे हैं भैया और आज पानी फेरेंगे। नमस्कार दोस्तों, एक और नई वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है विनोद और आज हम एकदम कुछ यूनिक सा करने वाले हैं। और उसके लिए हम कल भोपाल भी गए थे, तो मैंने एक छोटा सा वीडियो शूट करा था और उसमें बताया था कि हम करने क्या वाले हैं। तो बेसिकली तैयारी चल रही है, मैं अभी से रिवील नहीं करूँगा, ये आपको वीडियो में धीरे धीरे करके पता चल जाएगा। और उसकी तैयारी यहाँ पे चल रही है। यहाँ पे पीछे आप देखोगे, ये देखो, ये अरुण जो है क्या कर रहा है कि ये टायर हम लेके आए हैं ट्रैक्टर के 242 के टायर हैं ये आगे वाले, और पीछे वाले रिम है, ट्यूब टायर कंप्लीट सेट लेके आए हैं। हम गए थे भोपाल, तो भोपाल में हमको ये आगे वाले मिले और पीछे वाले हमको ये विदिशा में मिल गए थे। और विदिशा में जो है आगे वाले मतलब ख़राब थे, जंग लगे हुए थे, वो हमारे उपयोग में नहीं आते, इसलिए हमने वो नहीं लिए। तो कर्मकांड जो होने वाला है ना, वो बहुत भयंकर होने वाला है और उपयोग करने वाले हैं हम इस ट्रैक्टर का। तो वीडियो में बिल्कुल बने रहना, स्किप मत करना, इतना मज़ा आने वाला है ना। हमने मतलब इतनी लंबी प्लानिंग कर रखी थी। ये वीडियो आने वाली है प्रमोद लाइव पे मेन, जो कि आप पहले से देख चुके हो। और ये जो व्लॉग है ये उसके नेक्स्ट डे या सेकंड नेक्स्ट डे आएगा। हम ये कर चुके हैं पहले से, है ना। तो बहुत मज़ा आने वाला है। देखो बार बार कह रहा हूँ, मैं इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट करता नहीं हूँ। तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लो अगर नहीं किया है अब बिना, मुझे पता है लोग ना देखते जरूर सब्सक्राइब नहीं किया है। और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दो, इस वीडियो को लाइक कर दो, ठीक है। तो भाई साहब मशीन को बुलवा लिया है और ट्रैक्टर लग गया है और इतना सामान तो आ चुका है। और एग्जैक्टली बताऊं तो मुझे भी ठीक से नहीं पता है कि होने क्या वाला है, इसलिए मैं आपको बता नहीं रहा हूँ, ठीक है। मतलब स्क्रिप्ट मुझे पता है, बट एग्जैक्टली होने क्या वाला है वो नहीं पता है। और भैया आप जो पीछे देख रहे हो ना मेरे खड़े, स्वराज, ये स्वराज 963 60 हार्स पावर 3 सिलेंडर का इंजन वाला ट्रैक्टर। और इसमें लगा हुआ है क्या, ये बैको लोडर, जो कि बना है अरुण एग्रो ने। और ये जिस व्यक्ति का था उनके घर में कुछ प्रॉब्लम हो गई है, और उस प्रॉब्लम की वजह से क्या हो रहा है कि ये जो है मतलब उन्होंने डिलीवरी नहीं ली, मतलब वो बाद में लेके जाएंगे कुछ समय बाद। तो इसीलिए ये उनके पास जगह नहीं थी अरुण एग्रो वालों के पास। तो उन्होंने बोला यार भाई साहब यहीं रख दो आपके पास 10-15 दिन के लिए, जब वो ट्रैक्टर ले जाएंगे, मतलब डिलीवरी लेंगे तो हम ले जाएंगे। तो तब से ये यहीं रखा हुआ है, ठीक है। तो इस पे हमने एक वीडियो भी रिकॉर्ड किया हुआ है जो कि आपको देखने को मिलेगा। और मतलब इसमें इन्होंने बदलाव क्या क्या कर रहे हैं, ये इनकी 9वीं मशीन है। अभी तक ये 9 बैको लोडर बना चुके हैं इसको मिला के। तो प्रत्येक मशीन में कुछ ना कुछ अपग्रेड करते रहते हैं। तो उन्होंने काफ़ी सारे सुधार करे हैं। मतलब कोई भी व्यक्ति कोई मशीन ख़रीदता है, उसमें इम्प्लीमेंट लगाता है, खर्चा करता है, तो वो जो होता है मतलब उसकी पूंजी जो है कहीं इन्वेस्ट होती है, तो भाई उसका आउटपुट मिलना चाहिए। तो मेरी बात बीच में रुक गई थी। तो मैं क्या कह रहा था कि कोई भी व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करता है तो उसको कहीं ना कहीं उस मशीन से उसका आउटपुट की वो आशा करता है। तो इन्वेस्टमेंट सोच समझ के करो। तो उसी आधार पे इन्होंने काफ़ी इम्प्रूवमेंट किए हैं। आप मशीन से अच्छा खासा अमाउंट कमा सकते हैं अगर ये मशीन लेते हैं तो, क्योंकि आंखों देखी बात है भाई, सुधार कर लिए हैं। लेकिन आप सोचो रेंट पे चलाने के पर्पज़ से ले रहे हो तो वो थोड़ा रिस्की हो सकता है। उसके लिए आपको इसको चुनना चाहिए। अगर आपका खुद का काम है, खुद के कामों को करने के लिए ले रहे हो, तो फिर आपको इसको चुनना चाहिए, बहुत सस्ते में काम हो जाएगा। ये मेरा मेन पॉइंट था।
भाई साहब ट्रैक्टर हमारा हो गया है तैयार और अब जो है क्या कर रहे हैं, ट्रॉली लगा ली है, मशीन रेडी है ही। तो अब जो है हम इसको ले जाते हैं काम पे और फिर करते हैं हमारे जो वीडियो है उसकी तैयारी। तो भाई साहब ये वाले जो टायर है ना, ये लगाने के बाद ट्रैक्टर अलग ही लुक में आ गया। मतलब जो आइसर के जो बहुत पुराने ट्रैक्टर होते हैं ना, जो रखे रहते हैं सालों से, मतलब एकदम धूप में पानी में एकदम बाहर से, तो नहीं वो गंदे से दिखते हैं। होते चालू हैं, वो चलते हैं, तो ये वैसा ही दिख रहा है कुछ। तो कहने का मतलब अच्छा दिख रहा है, जैसे ट्रैक्टर देखे हैं ना वैसे दिख रहा है। अपना वो कलरफुल था ना तो थोड़ा सा अलग दिखता था, ये थोड़ा डिफरेंट दिख रहा है, मज़ा आ रहा है। और मैं सोच रहा हूँ इसको ऐसा ही रखें तो और अच्छा लगेगा।